अरे झंडा, तेरा माँ ने तो मुझे फेंक दिया था, तू फिर आ गया लेने के लिए आए। अरे झंडा, तू गुड़िया के खाता है, तुझे शर्म नहीं आता है? तू भिखारी है क्या? आए। अरे मालकिन, जल्दी से इसे मट्टी में घुसा दो, छोटे गाछ में तो बड़े बड़े एप्पल होगा ना, बड़े बड़े। अरे मालकिन, अभी झंडा को लेके घर भाग जाओ, खा पी के आना। ये मालकिन, पेड़ पे कितने बड़े बड़े एप्पल हुआ है, जल्दी से तोड़ लो। गाइस, झंडा ने कितना एप्पल तोड़ा है पेड़ से, बताओ कमेंट करके जल्दी से।